बहुत समय पहले की बात है। बादलों के पार ऊंचे पहाड़ों के बीच एक जादुई जंगल हुआ करता था। यहाँ हवाओं में संगीत था और नदियों में मिठास। यहाँ सब एक बड़े परिवार की तरह रहते थे। लेकिन कहते हैं ना, जहाँ बहुत रोशनी होती है वहाँ परछाई भी गहरी होती है। इस जंगल की शांति को किसी की बुरी नज़र लग चुकी थी, और वो नज़र थी जंगल की सबसे चालाक लोमड़ी चंपा की। चंपा के लिए दोस्ती का मतलब था सौदा और प्यार का मतलब था धोखा। वो जाल बुन रही थी, एक ऐसा जाल जिसमें फंसने वाला हर जानवर अपना सब कुछ खोने वाला था। आहा, जरा देखो मेरी पूंछ की चमक। पूरे जंगल में मेरे जैसा सुंदर और कोई नहीं। लेकिन सुंदरता से पेट नहीं भरता, पेट भरता है दिमाग से, और वो मेरे पास बहुत है। हिरन भाई, वो भालू तुम्हारी जमीन हड़पना चाहता है, मैंने खुद सुना है। क्या? वो मोटा भालू? मैं उसे छोड़ूंगी नहीं। सच तो ये है हिरन भाई, पूरे जंगल में तुम्हारी तरह खूबसूरत और कोई नहीं। आओ चंपा बहन, कैसे आना हुआ? क्या जंगल में सब कुशल मंगल है? गज्जू भैया, अनर्थ हो गया। शेर सिंह ने पूरी सभा में आपका मजाक उड़ाया। कह रहे थे हाथी तो सिर्फ बोझा ढोने के लायक हैं, राज करने के नहीं। क्या आप ये सब चुपचाप सह लेंगे? शेर सिंह ने ऐसा कहा? मुझे यकीन नहीं होता। हम बचपन में साथ खेले हैं, वो मेरा अपमान क्यों करेगा? महाराज शेर सिंह, आपके चरणों में चंपा का प्रणाम। कहो चंपा, आज क्या खबर लाई हो? उम्मीद है कोई अच्छी खबर होगी। सब ठीक है महाराज, जिस जंगल में आप जैसा राजा होगा, भला वहाँ कुछ खराब हो सकता है क्या? अरे वाह, इतनी सारी मीठी जड़ें। आज तो माँ बहुत खुश हो जाएगी। मैं दुनिया का सबसे लकी खरगोश हूँ। ओ चीकू, मेरे प्यारे बच्चे, तुम कितने कमजोर लग रहे हो। क्या तुम्हारी माँ तुम्हें खाना नहीं देती? उफ, मेरा दिल बैठा जा रहा है तुम्हें देखकर। चीकू, पास आओ और पास। मुझे खजाने का पता चला है। रसीली मीठी जड़ें सिर्फ तुम्हारे लिए। लेकिन वादा करो, किसी को नहीं बताओगे ना? ये हमारा राज है। तुम तैयार रहना मेरे बच्चे, उन मीठी जड़ों के लिए। हाँ चंपा दीदी, आप ले जाओ। आप तो मेरी बड़ी बहन जैसी हो, मुझे आप पर पूरा भरोसा है। बेवकूफ खरगोश। कल के ताजा मांस को शेर सिंह को दे देती हूँ, मूर्ख खुश हो जाएगा। महाराज शेर सिंह, आपके चरणों में चंपा का प्रणाम। आज आप सूरज से भी ज्यादा चमक रहे हैं। धूप अच्छी खिली है। क्या फायदा इस चमक का जब अपने ही धोखा दे रहे हो? क्या बकवास है? माफ करना महाराज, मेरा मुंह छोटा है और बात बड़ी। वो गजराज हाथी, वो कह रहा था कि शेर तो अब बूढ़ा हो गया है, अब जंगल का राजा मुझे होना चाहिए। मुझे तो सुनकर रोना ही आ गया। गजराज ने ऐसा कहा? उस सूंड वाले की इतनी हिम्मत! वो भूल गया है कि मेरे पंजे लोहे को भी काट सकते हैं। भूख लग रही है। चंपा दीदी अभी तक वापस नहीं आई। उन्होंने कहा था वो अच्छी वाली जड़ें लाएंगी। शायद वो रास्ता भटक गई होंगी। वो आपको बोझ समझता है और कह रहा था कि जंगल से सारे हाथियों का नामो निशान मिटा देगा। अगर उसे युद्ध चाहिए
तो युद्ध ही सही। हम हाथी शांत जरूर हैं, लेकिन कमजोर नहीं। सच तो ये है गज्जू भैया कि इस जंगल में राज करने लायक सिर्फ आप ही हैं। मैं अपनी इज्जत के लिए लड़ूंगा। शेर सिंह फौज तैयार कर रहा है। महाराज शेर सिंह, आपके चरणों में चंपा का प्रणाम। महाराज, जंगल का बुरा हाल है, अब उसे आपकी गद्दी चाहिए। अब देखो मैं तुम्हारी जमीन कैसे छीनता हूँ। मैं तुम्हारे सारे पसंदीदा शहद बर्बाद कर दूंगी। धीरे धीरे जंगल बदलने लगा। हंसी की जगह खामोशी ने ले ली। जो जानवर पहले एक ही थाली में खाते थे, अब वो एक दूसरे को शक की निगाह से देखने लगे। जहर खुल चुका था और हवा जहरीली हो चुकी थी। कितनी होशियार हूं मैं, और ये जंगल वाले सारे बेवकूफ। शेर सिंह फौज तैयार कर रहा है। क्या आप ये सब चुपचाप सह लेंगे? महाराज, महाराज, वो गजराज अपनी फौज बना रहा है। जंगल दो हिस्सों में बट गया। एक तरफ शेर की दहाड़ थी, दूसरी तरफ हाथी की चिंगाड़। युद्ध तय था, खून बहना तय था। लड़ो, मरो मूर्खों। और दूर पहाड़ी पर बैठी चंपा अपनी जीत का जश्न मना रही थी। जब तुम सब एक दूसरे को खत्म कर दोगे, तो इस जंगल की रानी मैं बनूंगी। ये पेड़, ये नदियां, ये सब मेरा होगा। हवा का रुख बदल रहा है। यह सन्नाटा किसी तूफान के आने की खबर दे रहा है। लेकिन बुराई की उम्र लंबी नहीं होती। जंगल का सबसे बुजुर्ग कछुआ धीरू सब देख रहा था। उसे पता था कि अंधेरे को काटने के लिए तलवार की नहीं, एक दिए की जरूरत है। रुको, तुम सब लड़ने जा रहे हो, लेकिन क्यों? जरा सोचो, जब तुम लड़ते हो तो पेट किसका भरता है? जब तुम रोते हो तो हंसता कौन है? आंखें खोलो मेरे बच्चों, शेर और हाथी दुश्मन नहीं हैं, उन्हें दुश्मन बनाया गया है। देखो उस पहाड़ी की तरफ, असली दुश्मन वहां बैठा तमाशा देख रहा है। चंपा की वजह से मेरी पूरी फसल बर्बाद हो गई। मेरे शहद के छत्ते, उसने कहा था कि वो उन्हें सुरक्षित जगह रख देगी, पर वो सब खा गई। धीरू दादा, मेरे साथ धोखा हुआ है। चंपा दीदी ने मेरी सारी मेहनत छीन ली। वो बुरी हैं, बहुत बुरी हैं। बेटा चीकू, आंसू पोंछ लो। जब भरोसा टूटता है तो आवाज नहीं होती, बस दर्द होता है। लेकिन आज हम चुप नहीं रहेंगे। धीरू काका सही कह रहे हैं। मैंने गजराज को कभी बुराई करते नहीं सुना। ये मेरे कानों का कच्चापन था जिसने मुझे अंधा कर दिया। राज मेरे भाई, मुझे माफ कर दो। मेरे घमंड ने मुझे बेवकूफ बना दिया था। क्या हम फिर से दोस्त बन सकते हैं? मुझे माफ करना शेर सिंह, मैं भी बहकावे में आ गया था। मैंने एक दोस्त पर भरोसा करने की बजाय एक अजनबी की बातों पर भरोसा किया। दो का एक के साथ नहीं, हम सब के साथ हुआ है।
याद रखना, अगर हम अलग अलग उंगलियों की तरह रहेंगे तो टूट जाएंगे, लेकिन अगर मुट्ठी बन गए तो बड़ी से बड़ी मुसीबत को हरा देंगे। इंसाफ चाहिए, हमें इंसाफ चाहिए। उस रात जंगल ने एक नया सवेरा देखा। सच सामने आ चुका था। मुखौटे गिर चुके थे। जानवरों ने जाना कि उनकी असली ताकत उनके पंजों या दांतों में नहीं, उनकी एकता में है। यहां से करेंगे हम शुरुआत। क्या क्या उस जामुन के पेड़ के पीछे खजाना छुपा है? ओह, ये कीचड़, मैं फंस गई हूँ इसमें। आज मैं आ गई। चिंता की बात नहीं है, बस थोड़ा कीचड़ है। ये तुम सब मुझे ऐसे क्यों देख रहे हो? तुम झूठ बोल रही हो दीदी, वो जड़ें मेरी थी, तुमने मुझसे छीन ली। अब मैं तुमसे नहीं डरता, बस मदद की थी। शेर महाराज, आप तो मुझे जानते हैं ना? गजू भैया, आप तो मेरे दोस्त हैं। सब झूठ है, ये कछुआ पागल हो गया है। इसे जंगल से बाहर निकालो, इसे यहाँ से बाहर निकालो, बाहर निकालो। सब छोड़ के जा रहे हैं मुझे। नहीं, चंपा, हमने तुम्हें अपनी थाली में खिलाया और तुमने उसी में छेद किया। हम तुम्हारी जान नहीं लेंगे, लेकिन अब तुम हमारे परिवार का हिस्सा नहीं हो। निकल जाओ यहाँ से अभी। मुझे बाहर मत निकालो, वहाँ बाहर कुछ नहीं है, मैं भूखी मर जाऊंगी। मुझे माफ कर दो, एक मौका और दे दो प्लीज। जाओ चंपा, और अपनी शक्ल दोबारा मत दिखाना। जहां भरोसा नहीं, वहां कोई दोस्ती नहीं। मेरे पास सब कुछ था, सब कुछ, और अब क्या? सिर्फ ये धूल और ये सूखी हवा। लालच ने मुझे कहीं का नहीं छोड़ा, कहीं का नहीं छोड़ा। चंपा को अपने लालच की कीमत चुकानी पड़ी। वो चली गई उस सूखे वीराने में जहाँ सिर्फ तन्हाई थी, और हमारा जंगल वो फिर से खिल उठा, पहले से भी ज्यादा हरा और पहले से भी ज्यादा खुशहाल। आओ साथ में खाते हैं दोस्त।